मैं डॉक्टर के.एल. सोनकर सौमित्र होम्योपैथ। उम्मीद है कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। आज मैं अपने इस एपिसोड में होम्योपैथिक चिकित्सा और अनुभव के तहत यह बताना चाहता हूँ कि जो मौसम बदलने के साथ या किसी वजह से आप सर्दी से गर्मी या गर्मी से सर्दी में या भीग जाने पर या बेसमय नहा लेने पर या कोल्ड ड्रिंक या ठंडे पानी या फ्रिज के पानी को पी लेने के बाद जो सर्दी जुकाम हो जाता है, उस पे आप क्या करें। इसके लिए मैं जो हमारा अनुभव है कि यदि महसूस हो रहा है कि आपको सर्दी जुकाम हो जाएगी, तो आप तत्काल एकोनाइट 30 या 6 की कुछ बूंदें ले लें और होने की संभावना, सर्दी जुकाम होने की संभावना खत्म हो जाएगी। अथवा नेट्रमूर 200x की 4 गोली और 4 गोली फेरम फास 6x, 30x या 200x की 4 गोली आप ले लें। इससे भी सर्दी जुकाम होने की संभावना खत्म हो जाएगी। लेकिन ये दवाइयां आपके पास हैं तब, लेकिन इस चीज को हम लोग गंभीरता से नहीं लेते और चिकित्सक के पास पहुंचते पहुंचते देर हो जाया करती है। तब इस तरह की दवा विशेष रूप से काम नहीं करती। तब हमें क्यूरेटिव ट्रीटमेंट देना पड़ता है या लेना पड़ता है। घंटे 2 घंटे या 2-4 घंटे का या 4-6-10 घंटे बीत गए हों और आपके पास दवा लेना हो होम्योपैथिक, या खुद होम्योपैथिक दवा रखते हो या पे जाना हो, या आप चिकित्सक हैं, तो आप कोशिश कीजिए कि उसको सबसे पहले रस्टाक 30, आर्सेनिक 30, यूपेटोरियम 30 और साथ में नक्स 30, ये चारों दवाएं आप पेशेंट को दीजिए या स्वयं लीजिए। अगर आप गोली में लेते हैं तो 4-4 गोली प्रति घंटे सभी दवाओं से। अगर लिक्विड में लेते हैं तो 1 से 2 बूंद सभी दवाओं से आप लीजिए और निश्चित तौर से आपको आराम हो जाएगा। आजकल के सर्दी जुकाम में देखा जा रहा है कि प्लेटलेट्स भी गिर रही है, तो यूपेटोरियम 30 अगर आप दिए हुए हैं तो वह क्यूरेटिव और प्रिवेंटिव दोनों है। वह आपके दर्द और बुखार को भी ठीक करेगी और साथ में प्लेटलेट्स को गिरने नहीं देगी, और प्लेटलेट्स कम है तो उसको बढ़ाएगी भी। तो इस स्थिति में हम आपको ये बताना चाहेंगे कि कभी भी लक्षण तो सीधे सीधे सर्दी जुकाम में या तो आर्सेनिक या तो आर्टिका मिलता है, लेकिन दोनों को में से कोई एक देते हैं तो निश्चित तौर से दूसरे दिन से पेशेंट को सर्दी सूख करके सूखी खांसी आने लगेगी। इसलिए इसके बचाव के लिए आरटी और आर्सेनिक के साथ नक्स आप जरूर दें। नक्स देने के बाद सर्दी जुकाम नहीं झुकेगा। अगर 2-3 दिन हो गया है, खांसी भी आ रही है, तब आरटी की जगह हीपर सल्फर या ब्रायोनिया साथ में आप लगा सकते हैं और इससे पेशेंट को निश्चित तौर से आराम हो जाएगा। जहां तक बायोकेमिक का सवाल है, अगर बायोकेमिक देना है तो साथ में आप नेट्रमूर और फेरमफास, जरूरत हो तो काली मुर्गी, आप तीनों दवा की 6x में या 30x में आप जो है 2-2 गोलियां या 4-4 गोलियां दिन में 3-4 बार आप दे सकते हैं। दूसरी चीज है कि अगर आप
और जल्दी स्वस्थ होना चाहते हैं, कमजोरी को दूर करना चाहते हैं, तो अवेना सटाइवा 10 से 20 बूंद सुबह दोपहर रात आधे कप पानी में लें और आप निश्चित तौर से स्वस्थ हो जाएंगे। और मुझे लगता है कि आप इन सब पर केयर करेंगे, स्वस्थ रहेंगे और ध्यान देंगे। आप लोगों ने मन से सुना, इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।